क्या आपको पता है दुनिया में एक ऐसा जंगल भी है जो करोड़ों साल पुराना होते हुए भी आज तक जिंदा खड़ा है। इसका नाम है डेंट्री रेन फॉरेस्ट। ऑस्ट्रेलिया की वो हरी दुनिया जिसकी उम्र लगभग 18 करोड़ साल बताई जाती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि जिस समय पृथ्वी पर डायनासोर घूमते थे उसी दौर में ये जंगल भी मौजूद था और हैरानी ये कि आज भी सांस ले रहा है। यहाँ मिलने वाले कई पेड़ और पौधे उन्हीं प्राचीन प्रजातियों से जुड़े हुए हैं जो धरती के शुरुआती युग में उगते थे। यानी ये जंगल मानो धरती का जिंदा इतिहास हो। सबसे बड़ी पहेली ये है कि जहाँ कई पुराने फॉरेस्ट खत्म हो गए वहीं डेंट्री कैसे बचा रहा। इसका सही कारण वैज्ञानिक आज तक नहीं समझ पाए। कहते हैं अगर आप इस जंगल के भीतर थोड़ी गहराई में चले जाएं, तो माहौल ऐसा लगता है जैसे आप समय को पीछे छोड़कर सीधे धरती के पुराने युग में पहुंच गए हों।